Okay, fine, but why can't they see me? Okay. Okay, fine, but why can't they see me? तो मुझे Zoom पे जाके मेरा PPT चालू करना होगा क्या? Okay. Hi guys, good morning. Am I audible and visible on YouTube? Okay. I just place myself in a corner. Thank you.
Hi guys, good morning. Welcome to class. Let me know, am I audible in the live chat? Please let me know if I'm audible on the live chat. I'm doing for this for the first time, connecting Zoom to YouTube and engaging a lecture. So yeah, there was an initial hiccup. Hi guys, good morning. So what happened is I'd put my YouTube and my Zoom like switched on my laptop, so I could like the sound which was on YouTube was interfering with the lecture that I was taking via Zoom. Yeah, I'm technologically challenged. Fine, theek hai. Accept kar liya. The thing is, I'm really good at English, and I hope to help you out with your business communication paper for the CSEET examination. Okay. Last time when we were discussing the topic of comprehension skills, unfortunately there was a power shortage and we had to cut our topic short, right? So what we'll do is I'll quickly revise comprehension skills for you and we will solve some examples together. Yesterday I shared the PDF with you, which I requested you to get a printout of the same, because you have to read the passage and then answer the questions below the passage, right? So are we good? Shall we begin? Like, let me know in the live chat, shall we begin? We are all good. I'm visible, I'm audible, the PPT is visible, and let's do this. Shall we commence class? Okay, I'm audible. Hey Abhinav, how are you? Hi Atul. Hey Shreyansh. Okay, cool. Let's do class. Just a minute. I'll invite our other friends from the WhatsApp group as well to join our class, right? Okay, let's hope they join in due course of time. Anyway, we will commence our class now. Okay, in our last class we saw that in an examination, when the topic of comprehension skills is given to us, what are we expected to do? We are expected to read a passage and then answer a few questions below it. Why are we supposed to read the passage and answer a few questions below it? Because we are supposed to not only understand the passage, but prove to the examiner that we have understood the passage. We are reproducing our understanding by answering the questions below the passage. In our last class, when we were discussing, we discussed that in the exam, when this particular Roman number appears, you will firstly go and read the questions below the passage. You will read the questions below the passage to understand the theme that the passage is based on. Sometimes the passage is based on a character. In that case, you will identify the character the passage is based on. So theme or character. You will understand this when you read the questions below the passage. Apart from that, you will also figure out which type of information to search or to look out for while reading the comprehension passage. This saves time and enhances your understanding in the very first reading of the passage. Okay. तो एग्जाम में अगर कॉम्प्रिहेंशन स्किल का टॉपिक आया तो मेरा पहला स्टेप ये है कि मैं जाके क्वेश्चन पढ़ूंगा, ताकि जब मैं बाद में पैसेज पढ़ू तो मुझे पता है किस प्रकार का इंफॉर्मेशन मुझे ढूंढना है, किस प्रकार के इंफॉर्मेशन की तरफ मेरा ध्यान होना चाहिए जब मैं पैसेज पहली दफा पढ़ता हूं तो. ठीक है, सो दैट्स कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स. आपके केस में मेरे ख्याल से आपको
वन सेंटेंस आंसर जो है वो लिखने की तब जरूरत नहीं है, एमसीक्यू पैटर्न में आपका पेपर आता है तो आपको सिर्फ करेक्ट ऑप्शन जो है उसे चूज करना है, राइट? तो लेट्स लुक एट हाउ कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स एग्जैक्टली वर्क्स एंड लेट्स सॉल्व सम पैसेजेस टुगेदर सो वी आर गुड विद दिस. ओके, आर वी गुड? इन आर लास्ट क्लास बिफोर देयर वाज अ पावर कट वी सॉ दैट कॉम्प्रिहेंशन इज अ टू फोल्ड प्रोसेस, राइट? तो यहाँ पे आपको तीन स्टेप्स दिखाई दे रहे हैं, तीसरा आपकी मंजिल है, उस तक पहुंचने के लिए टू फोल्ड प्रोसेस आपको क्रॉस करना पड़ेगा. आप देख सकते हैं बच्चों यहाँ पे, फर्स्टली लेट्स सी व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव दैट यू नीड टू गेट टू कल्टिवेट अ हैबिट ऑफ रीडिंग फास्ट विथ नियर टोटल कॉम्प्रिहेंशन. तो हमारा गोल क्या है? आई वॉन्ट टू कल्टिवेट अ हैबिट ऑफ रीडिंग फास्ट. जल्दी पढ़ने का जो हैबिट है वो मुझे डेवलप करना है. क्यों? क्योंकि आज की डेट में किसी के पास वक्त नहीं है. तो आपको आपका रीडिंग हैबिट जो है उसे इतना इम्प्रूव करना है कि इवन इफ एज कंपनी सेक्रेटरीज यू हैव लॉट ऑफ डॉक्यूमेंट्स टू गो थ्रू, यू हैव गुड रीडिंग स्पीड दैट विल हेल्प यू गो थ्रू योर डे. एंड मियरली रीडिंग स्पीड कि मैं फटाफट फटाफट पढ़ के आगे जा रहा हूं, ऐसे नहीं. यू हैव टू रीड विथ अंडरस्टैंडिंग, विथ नियर टोटल कॉम्प्रिहेंशन. कॉम्प्रिहेंशन इस शब्द का मतलब ही अंडरस्टैंडिंग होता है. तो नियर टोटल अंडरस्टैंडिंग के साथ फास्ट रीडिंग स्पीड डेवलप करना आपके इस पर्टिकुलर टॉपिक की मंजिल है, जरूरत है, ठीक है? हमने देखा ना कि हर टॉपिक जो आईसीएसआई हमें पढ़ने दे रही है उसका हमें रियल लाइफ में यूज है. फॉर एग्जाम्पल, जो हमारा पहला चैप्टर था बिजनेस कम्युनिकेशन का, वो हमें एक अच्छा कम्युनिकेटर बनाता है. हमारा दूसरा चैप्टर जो हमने साथ में किया, जहाँ पे हम एक अच्छा लिसनर कैसे बनना है ये देखते हैं. उसके अलावा ये जो टॉपिक है कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स, ये हमें फास्ट रीडिंग करना सिखाता है विथ नियर टोटल कॉम्प्रिहेंशन, यानी कि एक अच्छे लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग को आपको डेवलप करना है और ये अच्छे लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग को क्विक रीडिंग में आपको रूट करना है. तो ये आप कैसे करेंगे? अंडरस्टैंडिंग वॉट इज प्रेजेंटेड, जो पैसेज आपके सामने है उसका थीम या उसका कैरेक्टर, किस कैरेक्टर पे बेस्ड है वो पैसेज, ये आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है. पैसेज में जो आर्ग्यूमेंट प्रेजेंट किया गया है वो आर्ग्यूमेंट आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है. उस आर्ग्यूमेंट के बेसिस पे आपको खुद का ओपिनियन फॉर्म करने आ रहा है नहीं आ रहा है. प्रोज और कॉन्स बताए गए हैं, तो प्रोज कौन से, कॉन्स कौन से, मतलब एडवांटेजेस कौन से, डिसएडवांटेजेस कौन से, ये आपको समझ में आ रहा है क्या? डू द प्रोज आउटवे द कॉन्स, डू द कॉन्स आउटवे द प्रोज, यानी कि क्या एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस से ज्यादा है क्या, डिसएडवांटेजेस एडवांटेज से ज्यादा है क्या? ये एक जो अंडरस्टैंडिंग है, अगर कोई स्टोरी नरेट की जा रही है तो उसका जो लाइन ऑफ थॉट है वो आप फॉलो कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, दैट इज अंडरस्टैंडिंग वॉट इज प्रेजेंटेड. योर सेकेंड स्टेप इज रिप्रोड्यूसिंग इट As comprehended. तो राइटर ने जो आपको बोलने का प्रयास किया है उसे उसी मतलब से आपने समझ के लिया है क्या? You know, am I understanding the same thing in the same sense? That is the question. This aspect answers producing it as comprehended. Okay. So comprehension is a twofold process: understanding what is presented, reproducing it as comprehended. After these two steps, you will be able to achieve your objective. That is to cultivate a reading, cultivate a habit of reading fast with near total comprehension. Are we good? Do you understand? We've seen this in the last class. I'm just quickly revising it for you. तो ये जो है ऑब्जेक्टिव हासिल करने के लिए ये जो दो स्टेप्स मुझे फॉलो करने हैं, वो दो स्टेप्स फॉलो करते हुए मुझे क्या करना पड़ेगा? आई हैव टू इंश्योर द एबिलिटी टू रीड फास्ट, स्पीडी रीडिंग, ये स्किल मुझे डेवलप करना पड़ेगा. स्पीडी रीडिंग ये स्किल मैं किस प्रकार डेवलप करूंगी बच्चों? इसके लिए अच्छा वोकैबुलरी होना जरूरी है, राइट? तो लाउड रीडिंग करके मैं प्रैक्टिस करूंगी, क्योंकि जब मैं लाउड रीडिंग करती हूँ तो मेरे बॉडी के ज्यादा सेंसेस उसमें इन्वॉल्व है. मैं देख भी रही हूँ, मैं उसे पढ़ भी रही हूँ, मैं कानों से जो मेरे आवाज में जो मैं पढ़ रही हूँ उसे मैं सुन भी रही हूँ, राइट? सो स्पीडी रीडिंग कैन बी डेवलप्ड यूजिंग लाउड रीडिंग एंड बाई टाइमिंग माई सेल्फ, ठीक है? इसके लिए सबसे बेहतरीन तरीका क्या है, हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था, जो न्यूज़पेपर है, प्रेफरेबली द हिंदू, क्योंकि उसका डिफिकल्टी लेवल मॉडरेट है और उनके
जो जिस तरीके से वो खबर को नरेट करते हैं वो बहुत अच्छे तरीके से करते हैं। तो हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ के हर रोज उस न्यूज़पेपर का जो पहला पेज है वो मैं पढ़ने का प्रयास करूंगी अपने आप को टाइम करके। पहले दिन 15 मिनट में मैं वो पढ़ने का प्रयास करूंगी, ठीक है, फिर दूसरे दिन भी 15 मिनट में, तीसरे दिन भी 15 मिनट में, चौथे दिन से वो 15 का शायद मैं 10 मिनट करके प्रयास करूंगी। ऐसे धीरे धीरे करके मुझे मेरा रीडिंग स्पीड जो है बढ़ाना है और टाइम कम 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 करते आना है। अनदर इज क्विक अंडरस्टैंडिंग। ये जो खबरें है हिंदू न्यूज़पेपर के पहले पेज पे, उन्हें जब मैं पढ़ती हूँ तो कई खबरें ऐसे होगी जो फर्स्ट अटेम्प्ट में मुझे समझ में आएगा, कुछ खबरें ऐसे होगी जो फर्स्ट अटेम्प्ट में मुझे समझ में नहीं आएगा। तो आई नीड टू मेक श्योर दैट द नंबर ऑफ न्यूज आर्टिकल्स, द मीनिंग ऑफ विच आई डू नॉट अंडरस्टैंड इन द फर्स्ट गो, रिड्यूस ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। तो ये जो स्किल है वो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ही डेवलप हो सकता है बच्चों। यू हैव टू कंटिन्यूअसली कीप एट इट, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू डेवलप अ गुड रीडिंग हैबिट, राइट। एंड थर्ड स्टेप इज प्रिसाइज रिप्रोडक्शन, यानी कि मेरे अंडरस्टैंडिंग को मैं एक्सप्रेस कर पा रहा हूं या नहीं। अब ये जो है प्रिसाइज रिप्रोडक्शन वाला स्किल, ये डेवलप करने के लिए न्यूज़पेपर का जो एडिटोरियल सेक्शन होता है, न्यूज़पेपर का जो एडिटोरियल सेक्शन होता है उसमें खबरें नहीं छपती है, उसमें जो भी करंट अफेयर्स है उसके बारे में कोई व्यक्ति, मोस्टली जो एडिटर्स होते हैं या एमिनेंट राइटर्स होते हैं, उनके कॉलम्स आते हैं एडिटोरियल पेज पे, जहाँ पे वो उस पर्टिकुलर सिचुएशन को एनालाइज करके उनका इन्फॉर्म्ड ओपिनियन वो आपको बताते हैं, राइट। तो ये जो एडिटोरियल पेज है ये आप अगर पढ़ोगे तो आपको ये प्रिसाइज रिप्रोडक्शन किस प्रकार किया जाता है ये समझ में आएगा, कि एक सिचुएशन को एनालाइज करके क्रिटिकली उसके बारे में सोच के अपना खुद का अंडरस्टैंडिंग डेवलप करके लोगों को एंगेज करेगा करेंगे ऐसे वोकैबुलरी और सेंटेंस स्ट्रक्चर इस्तेमाल करके एक पीस किस प्रकार लिखाए जाए। इसका आइडियल एग्जाम्पल इज अ न्यूज़पेपर एडिटोरियल, ठीक है। तो बेसिकली रीड द न्यूज़पेपर रेगुलरली, ओके, दिस विल हेल्प यू इम्प्रूव योर कॉम्प्रिहेंशन स्किल ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। आर वी गुड? डू यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टीचिंग? इज दिस गुड? इज दिस जूम यूट्यूब थिंग गुड? इज इट वर्किंग आउट? डू यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टीचिंग? प्लीज टॉक टू मी इन द यूट्यूब लाइव चैट, आई कैन सी द लाइव चैट ऑन माई फोन ओवर हियर। We are good. Hey Ayan, good morning. Hello Sakshi. Okay, cool. Moving on. What is this guy Edward Fry telling us? We saw, right? Three kinds of reading speed are there. One is study reading speed. हमने discuss किया था पिछले बार भी. Study reading speed जो है वो क्या है? वो एक ऐसा रीडिंग स्पीड है जिसमें तुम जो भी इंफॉर्मेशन पढ़ते हो उसे केवल पढ़ते नहीं हो, उसे प्रोसेस करके उसे स्टोर करने का भी प्रयास करते हो। क्योंकि स्टडी रीडिंग स्पीड इस्तेमाल करके जब कोई चीज मैं पढ़ती हूँ तो मेरा गोल ये है कि एक फ्यूचर पॉइंट इन टाइम में इस इंफॉर्मेशन को मुझे रिकलेक्ट करना पड़ सकता है, राइट। सो दैट इज स्टडी रीडिंग स्पीड। इट इज यूज टू कॉम्प्रिहेंड डिफिकल्ट आर्ग्यूमेंट, जैसे कि आपके लॉ में, इकोनॉमिक्स में जो है, आइडियाज, नोशंस एटसेट्रा। एम इज टोटल कॉम्प्रिहेंशन, एब्सोल्यूट एंड अनकंडीशनल अंडरस्टैंडिंग एंड रिटेंशन। वो रिटेंशन वहां इंपॉर्टेंट है बच्चों। अगर आपने प्रिंट आउट निकाला है तो आप प्लीज कॉम्प्रिहेंशन एंड रिटेंशन इस फ्रेज को अंडरलाइन कीजिए। कॉम्प्रिहेंशन एंड रिटेंशन इस फ्रेज को अंडरलाइन करो, महत्वपूर्ण है वो, ओके। देन कम्स एवरेज रीडिंग स्पीड। व्हाट इज एन एवरेज रीडिंग स्पीड? इट इज यूज टू कॉम्प्रिहेंड न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स, नॉवेल्स एटसेट्रा। सो हियर योर गोल इज अंडरस्टैंडिंग, बट यू डोंट हैव टू रिटेन दिस इंफॉर्मेशन टू रिकलेक्ट इट एट अ लेटर पॉइंट इन टाइम, ओके। एम इज फॉलोइंग द राइटर्स लाइन ऑफ थॉट। एंड थर्ड इज स्किमिंग स्पीड। स्किमिंग स्पीड इज यूज टू कॉम्प्रिहेंड द मेन पॉइंट्स ऑफ एनी टेक्स्ट इन द लीस्ट पॉसिबल टाइम। एम इज टू गेट अ रफ आइडिया ऑफ वॉट द पैसेज इज
अबाउट, तो जो पैसेज है उसका थीम या किस कैरेक्टर पे वो पैसेज बेस्ड है, क्या आर्ग्यूमेंट वो प्रस्तुत करने की कोशिश कर रहा है, कोई थीम है जिसके लिए फॉर आर्ग्यूमेंट किया गया है या कोई थीम है जिसके अगेंस्ट आर्ग्यूमेंट किया गया है। ये हम स्किमिंग स्पीड में एक पैसेज पढ़े तो हमें समझ में आना चाहिए, उतना प्रोफिशिएंसी हमें होना चाहिए, ऐसे एडवर्ड फ्राई कहते हैं। ओके देखो बच्चों, मैं क्या बोल रही थी आपको, जनरली जब कॉम्प्रिहेंशन स्किल सिखाया जाता है ना बच्चों को, तो उन्हें ऐसे कहा जाता है कि एक पैसेज जो है उसे 2 बार रीड करना चाहिए, ठीक है, एक पैसेज जो है उसे 2 बार रीड करना चाहिए। पहले स्किमिंग स्पीड से रीड करो, स्किमिंग स्पीड से जब आप एक पैसेज पढ़ते हैं तो आप उस पैसेज के थीम को या किस कैरेक्टर पे वो पैसेज बेस्ड है, उसमें आर्ग्यूमेंट हो रहा है, डिस्कशन हो रहा है, किसी ने अपना ओपिनियन व्यक्त किया है, किसी ने सिमिलैरिटीज एंड डिफरेंसेस के बारे में बात किया है, ये आप समझ के लेते हो। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है स्कैनिंग। स्कैनिंग में आप क्या करते हो, पैसेज के नीचे दिए गए प्रश्नों को पढ़ते हो और उन प्रश्नों के उत्तरों के लिए आप उस पैसेज को स्कैन करते हो। इसलिए 2 चीजें होती है, एक स्किमिंग होता है, एक स्कैनिंग होता है, जिससे कॉम्प्रिहेंशन का जो पैसेज है वो सॉल्व किया जाता है। अनफॉर्चुनेटली हमारे एग्जाम में हमारे पास इतना वक्त नहीं है तो हम स्किमिंग स्कैनिंग दोनों नहीं करेंगे, स्किमिंग वाला स्टेप हम स्किप करेंगे। हम एग्जाम में पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन जब हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलेगा किस प्रकार का इंफॉर्मेशन हमें ढूंढना है, उसके बेसिस पे हम फिर पैसेज पढ़ेंगे, फटाक से क्वेश्चन के आंसर ढूंढेंगे और लिखेंगे, राइट। सो फॉर दिस यू नीड टू डेवलप क्विक अंडरस्टैंडिंग। क्विक अंडरस्टैंडिंग के ये इमेजेस मैंने आपको पिछले बार एक्सप्लेन किए थे बच्चों, आई होप आपको याद है। आई एम नॉट गोइंग टू गो इन टू द डिटेल्स ऑफ दैट, आई एम जस्ट गोइंग टू रीड दिस। क्विक अंडरस्टैंडिंग, द मीनिंग ऑफ अ कंटिन्यूअस पीस ऑफ राइटिंग इज नॉट मियरली अ सम ऑफ टो इज नॉट मियरली अ सम टोटल ऑफ द मीनिंग ऑफ इंडिविजुअल वर्ड्स। यानी कि क्या, एक वाक्य दिया गया है तो उस वाक्य के एक एक शब्द का मतलब समझ के उस वाक्य का टोटल मीनिंग मुझे समझ में आएगा, ये हमेशा जरूरी नहीं है। वो वाक्य किस कॉन्टेक्स्ट में प्लेस किया गया है, उस कॉन्टेक्स्ट में उस वाक्य का अर्थ क्या है, ये आपको समझना जरूरी है। द इंटेंशन ऑफ द राइटर, द मैनर इन विच द सेंटेंसेस आर लिंक्ड विद वन अनदर ऑल्सो इंडिकेट मीनिंग। जो राइटर है वो फॉर आर्ग्यूमेंट करने की कोशिश कर रहा है, अगेंस्ट आर्ग्यूमेंट करने की कोशिश कर रहा है, वो क्या करने की कोशिश कर रहा है, राइटर का इंटेंशन क्या है, ये भी शब्दों के मतलब को अफेक्ट करता है। मैनर इन विच द सेंटेंसेस आर लिंक्ड विद वन अनदर ऑल्सो इंडिकेट मीनिंग। जिस तरीके से उन वाक्यों को एक पर्टिकुलर पैसेज में अरेंज किया गया है, इससे भी जो राइटर बोलने की कोशिश कर रहा है, जो शब्द हम पढ़ रहे हैं, उनका मीनिंग वेरी हो सकता है। दस टू अंडरस्टैंड अ पैसेज फुल्ली, अगर एक पैसेज है आपके सामने और उसे आपको अच्छे से समझ के लेना है, वन शुड नो द नेचर ऑफ वर्ड्स। नेचर ऑफ वर्ड्स यानी कि क्या, अलग अलग शब्दों का अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में अलग मतलब हो सकता है, एज वेल एज द इनर सेंटेंस एंड इनर पैराग्राफ लिंक्स। राइटर ने क्या सोच के किन सेंटेंसेस को एक साथ ग्रुप किया है, ये समझ में आना जरूरी है। दिस इफ यू डेवलप दीज एस्पेक्ट्स यू विल बी एबल टू डेवलप क्विक अंडरस्टैंडिंग, ऐसे उनका बोलना है। ओके, हाउ टू अटेम्प्ट अ कॉम्प्रिहेंशन पैसेज इन द एग्जाम, ये देखिए बच्चों, रीड द क्वेश्चंस गिवन बिलो द पैसेज टू आइडेंटिफाई व्हाट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन आर यू लुकिंग फॉर व्हेन यू रीड द पैसेज। ओके एक सेकेंड ना, खुद को हिलाती हूँ थोड़ा, स्लाइड्स आर मोर इंपॉर्टेंट देन माई फेस ना। रीड द क्वेश्चन गिवन बिलो द पैसेज टू आइडेंटिफाई वॉट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन आर यू लुकिंग फॉर वेन यू रीड द पैसेज। ओके यहाँ पे आप देख सकते हैं, हु, ये शब्द, ये क्वेश्चन वर्ड से अगर आपका क्वेश्चन शुरू हुआ है तो आपका जो प्रश्न है वो किसी व्यक्ति के बारे में है। इफ देर इज अ क्वेश्चन अंडर द पैसेज बिगिनिंग विद द क्वेश्चन वर्ड हु, you know that when you read the passage you need to look for the name of a person or information regarding some person।
ये मुझे पहले से पता है जब मैं पैसेज पढ़ रही हूं तो आंसर डिटेक्ट करने में मुझे आसानी होगी. इफ द क्वेश्चन स्टार्ट्स विद द क्वेश्चन वर्ड व्हाई देन आई नो दैट व्हेन आई एम रीडिंग द पैसेज आई हैव टू लुक फॉर द रीजन फॉर समथिंग. तो वो फॉर समथिंग क्या है ये क्वेश्चन में दिया होगा, तो उसके लिए क्या कारण है ये मुझे ढूंढना है जब मैं पैसेज पढ़ती हूँ. तो इफ द क्वेश्चन स्टार्ट्स विद द क्वेश्चन वर्ड विच आई नो कि बहुत सारी चीजें हैं और उनमें से कौन सा चुना गया, ये प्रश्न पूछा गया है पैसेज में. फॉर एग्जाम्पल विच स्टेट इज द कैपिटल ऑफ इंडिया, तो इंडिया में अनेक स्टेट है उसमें से कौन सा स्टेट देश का कैपिटल है, विच अनेक है उनमें से कौन सा कैपिटल चुना गया, ये प्रश्न पूछा गया है. हाउ, हाउ से अगर क्वेश्चन फ्रेम किया गया है तो आप देख सकते हैं बच्चों, एक तो मैनर के बारे में पूछा जाएगा. मैनर यानी कि क्या, किसी कैरेक्टर या किसी भी इंसिडेंट को नरेट किया गया है और वो किस प्रकार हुआ, कैसे हुआ, इसके बारे में प्रश्न होगा. ठीक है, या फिर क्वांटिटी, हाउ मेनी या हाउ मच, इसके ऐसे वो क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है. तो वो किसी चीज के क्वांटिटी के बारे में आपको प्रश्न पूछ रहे हैं, तो ये इंफॉर्मेशन आपको यूजफुल होगा पैसेज पढ़ते वक्त आंसर ढूंढने में. व्हाट, ये क्वेश्चन वर्ड के साथ भी जो है क्वेश्चन शुरू किया जा सकता है. व्हाट के साथ अगर क्वेश्चन शुरू होता है तो वो आपको किसी ऑब्जेक्ट के बारे में क्वेश्चन पूछ रहे हैं, किसी एक्शन के बारे में क्वेश्चन पूछ रहे हैं या किसी आइडिया के बारे में क्वेश्चन पूछ रहे हैं. इसके साथ हमने तीन और क्वेश्चन वर्ड्स पिछली बार क्लास में देखा था, मेरे ख्याल से हुम देखा था. हुम किसी व्यक्ति के किसी पोजेशन के बारे में अगर आप बात कर रहे हैं तो हुम, ये क्वेश्चन वर्ड से क्वेश्चन शुरू होता है. उसके अलावा मेरे ख्याल से ये देखा था हमने, When, अगर क्वेश्चन वर्ड when से प्रश्न शुरू हुआ है तो किसी चीज के टाइम के बारे में आपको प्रश्न पूछा गया है तो उस प्रकार का इंफॉर्मेशन आपको ढूंढना है जब आप पैसेज पढ़ रहे हो तो. और तीसरा where, अगर ये क्वेश्चन वर्ड से क्वेश्चन शुरू किया गया है तो आपको पता होना चाहिए बच्चों, आप जब पैसेज पढ़ रहे हैं तो किसी प्लेस के बारे में आपको इंफॉर्मेशन ढूंढना है उस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए. अगर आपके पास प्रिंटआउट्स है तो प्लीज ये तीन क्वेश्चन वर्ड जो है वो वहां पे ऐड कीजिए. कौन से तीन क्वेश्चन वर्ड ऐड करने हैं आपको, आपको ऐड करने हैं क्वेश्चन वर्ड्स व्हेन जो हमें टाइम के बारे में बताते हैं, आपको ऐड करना है क्वेश्चन वर्ड वेयर जो हमें प्लेस के बारे में क्वेश्चन पूछता है, और आपको ऐड करना है क्वेश्चन वर्ड हुम जो हमें किसी व्यक्ति के पोजेशन के बारे में प्रश्न पूछता है. ये तीनों क्वेश्चन वर्ड और ये किस प्रकार के इंफॉर्मेशन के क्वेश्चन को ड्राफ्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है वो मैंने लाइव चैट में लिख के डाला है बच्चों, आप वहां से लिख के ले सकते हैं आपके प्रिंट आउट में. आर वी गुड? कुछ तो बोलो बच्चों लाइव चैट में, कम ऑन. हे किरण, हाय रोहन, गुड मॉर्निंग. ठीक है बच्चों, ओके, थैंक यू अतुल. मूविंग ऑन, identify key words in the question that will help you identify the answer when you read the passage. तो एक तो जो WH question word इस्तेमाल किया गया है वो आपको बताएगा किस प्रकार का information आपको ढूंढना है जब आप passage पढ़ेंगे तब. लेकिन इसके अलावा भी जो प्रश्न है उसमें एक key word होगा, एक से अधिक भी हो सकते हैं key words होंगे जो आपको help करेंगे फिर से एक फर्स्ट रीडिंग में जो है आंसर ढूंढने के लिए. तो ये कीवर्ड्स किस प्रकार से होते हैं देखिए बच्चों, हु वॉज विथ रामा इन द गार्डन. तो हु से मुझे पता चलता है कि मुझे किसी व्यक्ति का नाम ढूंढना है पैसेज में से. ओके, विथ रामा इन द गार्डन, तो यहाँ पे दो कीवर्ड है बच्चों, एक तो रामा, ठीक है, तो रामा के साथ जो व्यक्ति था उसका नाम मुझे ढूंढना है पैसेज पढ़ते वक्त, और दूसरा रामा जब गार्डन में है तो उसके साथ कौन व्यक्ति है इन उसका नाम मुझे लिखना है मेरे आंसर में. ओके, हियर हु
you are looking for the reference of a person. And key word here is with Rama. Also in the garden. ठीक है, ऐसे हो सकता है ना कि रामा के साथ जो घर के अंदर है वो कोई और व्यक्ति है, तो उस व्यक्ति का नाम आपको फट से नहीं लिखना है क्योंकि हु में पर्सन के बारे में पूछा था और रामा कीवर्ड है, ऐसे नहीं करना है। रामा गार्डन दोनों कीवर्ड है वहां पे। बी प्रिसाइज इन आंसरिंग द क्वेश्चन, डू नॉट गिव मोर देन द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन। ये पॉइंट मेरे ख्याल से आप लोगों के लिए, CSEET के बच्चों के लिए इतना वैलिड नहीं है क्योंकि मेरे ख्याल से आपको MCQs दिए जाते हैं, राइट, यू जस्ट हैव टू टिक द करेक्ट ऑप्शन एग्जाम। लेकिन अगर आपको आंसर जो है MCQ में तीन चार आंसर दिए गए, उसमें आप देखिए कौन सा आंसर होगा जो सबसे करेक्ट आंसर होगा। फॉर एग्जाम्पल एक ऑप्शन है लक्ष्मणा, सिर्फ लक्ष्मणा ऐसे लिखा तो वो रॉन्ग आंसर होगा। क्यों मैम, लक्ष्मण करेक्ट आंसर भी तो हो सकता है। देखो बच्चों, लक्ष्मणा इज रॉन्ग आंसर बिकॉज इट इज टू शॉर्ट, ओके। एंड दिस विच यू आर रीडिंग राइट नाउ, लक्ष्मणा वॉज विद रामा इन द गार्डन प्लेइंग विद अ बॉल व्हाइल रामा वॉज लुकिंग एट द मून एंड रिकलेक्टिंग अ चाइल्डहुड मेमोरी ऑफ हिम डिमांडिंग हिज मदर फॉर द मून एंड हर स्लो शोइंग अ रिफ्लेक्शन ऑफ द मून टू हिम एंड ट्रिकिंग हिम इनटू बीइंग हर। बहुत ज्यादा लंबा आंसर है, राइट right? ये दोनों ही गलत आंसर है। जो करेक्ट आंसर होता है वो एकदम टू द पॉइंट और शॉर्ट होता है, लक्ष्मणा वॉज विथ रामा इन द गार्डन, दिस वुड बी द करेक्ट आंसर, ओके। एग्जाम में MCQs में एक तो वो आपको सिर्फ लक्ष्मणा देंगे या फिर वो आपको एक वाक्य में उत्तर देंगे, तो आप उस वक्त देख के सही सूझबूझ से करेक्ट आंसर चूज करना, ठीक है। आर वी गुड, डू यू अंडरस्टैंड? चेक ग्रामर स्पेलिंग एंड पंक्चुएशन। मेरे ख्याल से आप तो MCQ स्टिक कर रहे हो तो ये आपके लिए रेलिवेंट नहीं है। एनश्योर द सेम वर्ब एंड टेंस इन योर आंसर विच इज यूज इन द क्वेश्चन इज यूज ऑल्सो इन द आंसर, दैट्स अ वेरी ऑब्वियस थिंग। इफ यू आर आस्क्ड टू गिव द मीनिंग ऑफ एनी वर्ड्स ऑफ फ्रेजेस, देखो बच्चों ये आ सकता है, ठीक है ना। जनरली जो कॉम्प्रिहेंशन स्किल होता है उसके नीचे चार से पांच प्रश्न होते हैं, राइट, तो पहले दो तीन प्रश्न जो होते हैं वो तो कॉम्प्रिहेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, थियोरी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। लेकिन जो आखिर के दो क्वेश्चन होते हैं वो जनरली वोकैबुलरी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। इसमें वो क्या करते हैं, वो आपको एक शब्द देते हैं और बोलते हैं इसका जो सिनोनिम है वो पैसेज में ढूंढो, या फिर वो आपको एक शब्द देते हैं और बोलते हैं इसका एंटोनिम तो पैसेज में ढूंढो, ओके। इफ यू आर आस्क्ड टू गिव द मीनिंग ऑफ एनी वर्ड्स ऑफ फ्रेजेस, राइट द मीनिंग एज क्लियरली एज पॉसिबल इन योर ओन वर्ड्स। Your definition should be in conformity with the part of speech. ये बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, इसको underline करो आपके printed notes में। Your definition should be in conformity. Conformity के ऊपर लिखो agreement. Your definition should be in conformity with the part of speech. Conformity यानी कि in agreement with the part of speech. ठीक है? Example देखिए बच्चों। टाइम फ्लाइज लाइक एन एरो, यहाँ पे जब वो बोलते हैं टाइम फ्लाइज लाइक एन एरो, फ्लाइज इस शब्द का अर्थ क्या है वहां पे, टू मूव रियली फास्ट, ओके, टू एंड क्विकली। फ्रूट फ्लाइज लाइक बनाना, यहाँ पे आप देख सकते हो फ्लाइज का मीनिंग क्या है, मक्खी, राइट, जो फ्रूट्स के ऊपर आके बैठने वाले छोटू छोटू मक्खी होते हैं ना उनकी बात कर रहे हो, दे आर फ्रूट फ्लाइज, दे लाइक बनाना। तो फ्लाइज फ्लाइज सेम वर्ड है, लेकिन आप देख सकते हैं पहले वाक्य में जो फ्लाइज है वो क्रियापद है, तो उस पार्ट ऑफ स्पीच में जब फ्लाइज वर्ब बोल के इस्तेमाल किया जाता है तो उसका अलग मतलब होता है बच्चों, और वही फ्लाइज जब नाउन बोल के इस्तेमाल किया जाता है तो उसका अलग मतलब होता है, ओके। तो वही वो बोलने की कोशिश कर रहे हैं, योर डेफिनेशन शुड बी इन कंफॉर्मिटी विद द पार्ट ऑफ स्पीच। अगर उन्होंने आपको एक वर्ड दिया है और बोला है इसका मीनिंग बताओ, फॉर एग्जाम्पल फ्रूट फ्लाइज लाइक बनाना, ये सेंटेंस आपको दिया है और आपको पूछा है एग्जाम में कि फ्लाइज का मीनिंग क्या है, तो और जो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं उसमें टू टेक फ्लाइट ऐसा ऑप्शन है, आप फट से जाके वो टिक कर दो क्योंकि फ्लाइज आपको दिखाई दे रहा है, नहीं ऐसे नहीं करना है, आपको देखना है कि वो शब्द जो है उसका इस वाक्य के कॉन्टेक्स्ट में क्या मीनिंग है। अगर ऐसे वाक्य नहीं भी दिया है और बोला है कि ये जो फ्लाइज है इसका मीनिंग लिखो, तो वो शब्द आपको पैसेज में ढूंढ के पैसेज में जिस वाक्य में वो शब्द इस्तेमाल किया गया है
उस वाक्य में उसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या है ये देख के, उसका क्या मतलब निकल रहा है ये ढूंढ के आपको आंसर लिखना है. आर वी गुड? डू यू अंडरस्टैंड? आर वी क्लियर? प्लीज लेट मी नो इन द चैट. आर वी क्लियर? आर वी गुड? Come on, tell me in the chat. Are we good? Are we clear? Okay, let's proceed, guys. Here is a passage before you, okay? But we will not directly read this passage, correct? What will we do first? We will go ahead and read the questions. Once we have read the questions and understood which type of information are we to look for when reading the passage, then we will go and read the passage. Correct? Dekho. What does the word volatile mean? Pehla prashn padh rahi hu bachcho. I hope you are with me. What does the word volatile mean? Bracket mein diya hai. Since Bitcoin is widely distributed and the majority of it is not owned by a limited number of people, that makes it volatile. तो ये जो वाक्य है पैसेज में आपको ढूंढने की आवश्यकता नहीं है, उन्होंने ब्रैकेट में वाक्य आपको दे दिया है. तो ये ब्रैकेट में जो वाक्य है उसमें वॉलेटाइल ये शब्द इस्तेमाल किया गया है, तो इस कॉन्टेक्स्ट में वॉलेटाइल का क्या मीनिंग है, ऐसे वो पूछ रहे हैं. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. Give a synonym for the word gyrations as used in the first paragraph. ठीक है, तो जब मैं पैसेज पढ़ूंगी, जब मैं फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ूंगी, तो उसके आजू बाजू जो सेंटेंसेस है, जो जो भी जिस भी विषय के बारे में वो बात कर रहे, जो कॉन्टेक्स्ट है, उसके बेसिस पे मैं गेस करने का प्रयास करूंगी गायरेशंस का मतलब क्या है. अगर गायरेशंस का मीनिंग आपको ऑलरेडी मालूम है तो वेल एंड गुड. If not, it is not possible that you will know the meaning of all the words which are there in the language, right? So then you use the technique that I just enunciated for you. What would you do? You would read, while reading the first paragraph, you will read it carefully. You will see what could be the meaning. You will guess what could be the meaning of the word gyrations in that particular context. What is the primary reason for laymen to start believing in Bitcoin? ठीक है, तो primary तो ये passage जो है, तो देखो मुझे पहले दूसरे तीसरे, अभी तीसरे वाक्य तक मुझे समझ में आ गया कि मेरा जो passage है उसमें bitcoins के बारे में चर्चा हो रही होंगी, right? या cryptocurrency जो भी है उसके बारे में चर्चा हो रहा होगा, ये मेरे को अभी तक पता चल गया है. क्यों? क्योंकि आप क्वेश्चंस के बीच में जो रिलेशनशिप है वो अगर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा. तो थीम या कैरेक्टर जो है पैसेज का वो मुझे समझ में आ जाता है. अब तीसरा प्रश्न जब मैं पढ़ती हूँ, व्हाट इज द प्राइमरी रीजन, तो वो प्राइमरी रीजन, ठीक है, और लेमैन, ये दोनों ही शब्द मेरे लिए की वर्ड्स है. अब जब मैं पैसेज पढ़ूंगी तो मैं
प्राइमरी रीजन और लेमैन ये दोनों कहाँ आता है उसकी तरफ मेरा ध्यान होना चाहिए, क्योंकि उसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछा गया है जिसका आंसर मुझे टिक मार्क करना है, ये मुझे पता है. व्हाट आर द रीजंस मेंशन्ड फॉर द वॉलेटिलिटी इन द क्रिप्टो करेंसी प्राइस. तो इसमें दो कीवर्ड्स है, एक तो मुझे फिर से कारण ढूंढना है, तो मुझे कारण ढूंढना है लेमैन और बिटकॉइन जहां एक साथ आता है, और फिर से मुझे कारण ढूंढना है जहां वॉलेटिलिटी और क्रिप्टो करेंसी प्राइस ये शब्द साथ में आते हैं. राइट, सो रीजन इज द कॉमन कीवर्ड, बट व्हाट आर द कीवर्ड्स व्हिच डिस्टिंग्विश दीज टू क्वेश्चंस. इन थर्ड क्वेश्चन द कीवर्ड इज लेमैन एंड बिटकॉइन, इन द फोर्थ क्वेश्चन द कीवर्ड इज वॉलेटिलिटी एंड क्रिप्टो करेंसी प्राइस. अकॉर्डिंग टू मिस्टर आशीष अग्रवाल, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स सेड बाय हिम आर फॉल्स. तो यहाँ पे दो चीजें इंपॉर्टेंट है. एक, आशीष अग्रवाल ये नाम पैसेज में कहाँ पे आएगा उसकी तरफ मेरा ध्यान होना चाहिए, और दूसरा फॉल्स आपके प्रिंट आउट में प्लीज उस फॉल्स शब्द को डबल अंडरलाइन करो, क्या बॉक्स डालो, क्या कुछ तो करो, बिकॉज दिस इज वन ऑफ द मोस्ट कॉमन एरर्स दैट चिल्ड्रन मेक व्हेन दे आर अटेम्प्टिंग एमसीक्यूज इन एन एंट्रेंस एग्जाम. चिल्ड्रन आर अंडर सो मच प्रेशर, इंस्टेड ऑफ रीडिंग दैट फॉल्स दे विल गो एंड टिक द ऑप्शन विच इज ट्रू, एंड पर्पसली ट्रू एंड फॉल्स बोथ ऑप्शन विल बी गिवन, बिकॉज एग्जामिनर नोस की यू नो कभी कभी वो फॉल्स भी नहीं लिखते, वो नॉट ट्रू लिखते हैं. तो आपको ध्यान होना चाहिए इसकी तरफ, प्लीज क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ो, ऐसे मतलब बेमतलब के कारणों के लिए मार्क्स गंवाने नहीं है हमने. ओके, आर वी गुड, डू यू अंडरस्टैंड. तो आपने देखा मेरे सामने पैसेज आया तो मैंने क्या किया, मैंने पैसेज स्किप कर दिया और डायरेक्टली जाके क्वेश्चंस पढ़े, और क्वेश्चंस पढ़ते वक्त मैं ऊपर ऊपर से क्वेश्चन पढ़ नहीं रही हूँ, मैं हर प्रश्न पढ़ते वक्त उस प्रश्न को एनालाइज कर रही हूँ कि इस ये क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन के की वर्ड्स क्या है, वो क्वेश्चन के बेसिस पे मैं गेस करने का प्रयास कर रही हूँ कि मेरे पैसेज का थीम क्या होगा, कैरेक्टर क्या होगा. तो इस अंडरस्टैंडिंग के साथ जब मैं पैसेज पढ़ती हूँ तो फटाफट मुझे मेरे आंसर्स मिल जाएंगे, मैं फटाफट करेक्ट ऑप्शन टिक मार्क करूंगी और आगे बढ़ूंगी. ओके, आई विल गिव यू लाइक अ कपल ऑफ मिनट्स, जस्ट रीड द पैसेज एंड आंसर द क्वेश्चंस करेक्टली. ये मैंने पैसेज स्क्रीन पे बताया है आपको, आप 2 मिनट लीजिए, ये पैसेज पढ़िए और उसके बाद उन क्वेश्चंस को आंसर कीजिए. 11:45 हुआ है, 11:50 हम डिस्कस करेंगे. ओके, 5 मिनट्स ऑन द क्लॉक यू हैव, रीड द पैसेज, आंसर द एमसीक्यूज. हे अतुल, हाय, यू डन विद द एमसीक्यूज, गुड. हे असद, हाउ आर यू, हाय. मेरे ख्याल से हमने ये पैसेज तक किया था लास्ट टाइम, राइट, सो इट्स नॉट सरप्राइज, इट्स नो सरप्राइज दैट अतुल हैज फिनिश्ड सॉल्विंग. एनीवे, आई विल गिव यू 5 मिनट्स सो दैट द अदर्स कैन आल्सो फिनिश सॉल्विंग. ओके, डन साक्षी, ओके गुड. हे असद, आर यू डन?
रोहन, किरण, आर यू डन? अभिनव, कितना हुआ बच्चों बताओ मुझे। अतुल, आई थिंक यू गॉट मोस्ट ऑफ योर आंसर्स करेक्ट। दैट्स अ गुड जॉब। कम ऑन, लास्ट 1 मिनट। ओके, लेट्स डिस्कस गाइस। तो आप देख सकते हैं, व्हाट डज द वर्ड वॉलेटाइल मीन इन दिस पर्टिकुलर सेंटेंस व्हिच दे हैव ऑलरेडी गिवन टू अस। सिंस बिटकॉइन इज वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड एंड द मेजॉरिटी ऑफ इट इज नॉट ओन्ड बाय अ लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल, दैट मेक्स इट वॉलेटाइल, राइट? तो आप देख सकते हैं वॉलेटाइल का क्या मीनिंग है, अनस्टेबल। सो वन इज बी अतुल, वन इज बी अनस्टेबल। ओके, गिव अ सिनोनिम फॉर द वर्ड गायरेशंस एज यूज्ड इन द फर्स्ट पैराग्राफ। लेट्स गो एंड रीड वेयर इज गायरेशंस एज इन द फर्स्ट पैराग्राफ। बिटकॉइंस एंड अदर क्रिप्टो करेंसीज विल सी इंक्रीजिंग यूज इन इंडिया अकॉर्डिंग टू इंडस्ट्री प्लेयर्स हु से दैट राइट नाउ द सेक्टर इज टू स्मॉल टू बी रेगुलेटेड बाय आरबीआई और फाइनेंस मिनिस्ट्री। Bitcoin companies also say that volatility in the cryptocurrency's price is likely to continue. तो आप देख सकते हैं volatility, instability, since it is still attracting new investors with inadequate knowledge about the market. तो जो investors है उनके पास inadequate knowledge है, इसलिए जो currency है उसका price ऊपर नीचे होते रहता है। The with speculation separately fueling the price गायरेशंस। सो वो गायरेशंस का यहाँ पे क्या मतलब होगा बच्चों, वेरिएशंस जो आते हैं वो। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन टू द आंसर इज सी, स्पिनिंग। ओके, व्हाट इज द प्राइमरी रीजन फॉर लेमेन टू स्टार्ट बिलीविंग इन बिटकॉइन? द फैक्ट दैट द वैल्यू इंक्रीजेस बाय 10% द वेरी नेक्स्ट डे। ये बहुत इजी था, ऐसे जो डायरेक्ट क्वेश्चन की डायरेक्ट आंसर है। आई होप यू फाइंड दैट ऑन योर ओन व्हेन यू आर रीडिंग द पैसेज। व्हाट आर द रीजंस मेंशन्ड फॉर द वॉलेटिलिटी इन द क्रिप्टो करेंसी प्राइस? इनएडिक्वेट मार्केट नॉलेज एंड न्यू इन्वेस्टर्स। 3B, 4D। अतुल, 4D, हाउ कुड यू गेट फोर्थ वन रॉन्ग? Please read the passage and let me know how did you get the fourth one wrong. If you want me to read the passage and tell you why D is the correct answer, I can do that. If you arrive at it on your own, let me know. According to Mr. Ashish Agarwal, which of the following statements said by him are false? Okay, let's look at the sentences, guys. The adoption of Bitcoin will decrease as buyers are no more interested. ये तो false है, क्योंकि पूरे passage में उन्होंने यही argue किया है कि वो बढ़ेगा। ये तो बहुत ही obvious, 5A, बहुत ही obvious बात है, right? No, Atul. Just a minute. यहाँ पे है देखो बेटा, वॉलेटिलिटी इन क्रिप्टो करेंसी।
पैराग्राफ वन में, वो किसकी वजह से है? बिकॉज इट्स स्टिल अट्रैक्टिंग न्यू इन्वेस्टर्स विद इनएडिक्वेट नॉलेज अबाउट द मार्केट. यही क्वेश्चन है ना, वॉट आर द रीजन मेंशन फॉर वॉलिटैलिटी, इनएडिक्वेट मार्केट नॉलेज एंड न्यू इन्वेस्टर्स. पहले ही पैराग्राफ में आंसर है बेटा उसका. क्वेश्चन नंबर फोर आंसर इज डी, इट्स देयर इन द वेरी फर्स्ट पैराग्राफ. और यहाँ पे देखो आशीष अग्रवाल कहाँ पे है नाम, कौन से पैराग्राफ में है आशीष अग्रवाल, वो क्या बोल रहे हैं हमें. यहाँ पे देखो, सिंस बिटकॉइन इज वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड, पैरा थ्री देखो बच्चों, सिंस बिटकॉइन इज वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड एंड द मेजोरिटी ऑफ इट इज नॉट ओन्ड बाय अ लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल, दैट मेक्स इट वॉलेटाइल, आशीष अग्रवाल फाउंडर ऑफ बिटसैक्स सेड. तो ये कह रहे हैं ना आशीष अग्रवाल जी. तो ये तो करेक्ट ऑप्शन तो यही है कि अडॉप्शन ऑफ बिटकॉइन विल डिक्रीज एज बायर्स आर नो मोर इंटरेस्टेड, है कि नहीं. Are we good? Does anyone have any query in the model answer that is there on the screen? You can ask me. Hey Yash. Good afternoon. No problem, my dear. We just finished revising comprehension skills because in our last class there was a power shortage and we solved one passage together. You can join us from the next passage. But for now, can those who were here for comprehension one tell me, are you satisfied with the model answers on the screen, or do you want me to read the whole passage and you know pinpoint the answers? I already pinpointed the answers which are there in the passage, where they are there in the passage, but do you want me to read the whole passage or is this good? Tell me Atul, are we good? Hey Lopamudra, good afternoon. Late ho gaya beta aaj. हमने कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स रिवाइज किए हैं और एक कॉम्प्रिहेंशन हमने सॉल्व किया है. अगले कॉम्प्रिहेंशन से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं. प्लीज आपके जो नोट्स का प्रिंट आउट है उसमें ये एक्सरसाइज तक आ जाइएगा. अतुल बोलो बेटा, आर वी गुड, शैल वी प्रोसीड. ओके, ये है देखो सेकेंड पैसेज. सम पोलार बेयर्स इन आर्कटिक आर शेडिंग वेट ड्यूरिंग द टाइम दे शुड बी बीफिंग अप, अ स्टडी शोज. ठीक है, तो जनरली ऐसे जब मैं पहला वाक्य पढ़ती हूं ना कॉम्प्रिहेंशन का, तो ये जो है इसे हम कहते हैं क्या बोलते हैं, पैराग्राफ का जो पहला वाक्य होता है ना उसे जनरली टॉपिक सेंटेंस ऐसे बुलाया जाता है. ठीक है, तो बेसिकली उस पैराग्राफ में किस विषय के बारे में चर्चा किया गया है ये बताया जाता है टॉपिक सेंटेंस में. तो तुम्हें एक थीम, एक कैरेक्टर पता चल जाएगा. लेकिन हम ये करने नहीं वाले, हमने डिसाइड किया है हम क्या करेंगे, हमारे सामने पैसेज आया हम उसे स्किप कर देंगे और हम क्या करेंगे, हम डायरेक्टली जाके क्वेश्चंस पढ़ेंगे. गिव द पैसेज अ सूटेबल टाइटल, पहला क्वेश्चन है गिव द पैसेज अ सूटेबल टाइटल. टाइटल अगर मुझे देना है तो मुझे दो चीजें पता होनी चाहिए. एक, ये टाइटल में क्या थीम है उसके बेसिस पे मैं, ये पैसेज में क्या थीम है उसके बेसिस पे मैं टाइटल दे सकती हूँ, या फिर ये पैसेज में किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर, ह्यूमन बीइंग, एनिमल, व्हाटएवर, उसके बारे में बात किया गया है तो उसके बेसिस पे मैं टाइटल दे सकती हूँ. ठीक है, तो एक तो मुझे समझ में आ गया कि मुझे ये पैसेज पढ़ के इसके थीम को समझना है या फिर ये किस कैरेक्टर पे बेस्ड है ये समझना है. ठीक है, तो उसके मुताबिक मैं एक करेक्ट आंसर चुन सकती हूँ. नेक्स्ट, गिव अ सूटेबल एंटोनिम फॉर द वर्ड ड्विंडलिंग एज यूज्ड इन द पैसेज. तो ड्विंडलिंग इस शब्द का एंटोनिम पैसेज में किस प्रकार इस्तेमाल किया गया है ये मुझे देखना है. राइट, ड्विंडलिंग यानी कि क्या, आपके प्रिंट आउट में प्लीज लिख के रखियो बच्चों. ड्विंडलिंग यानी कि कम होना, टू ड्विंडल, टू लेसन, टू अबेट, ए बी ए टी ई, अबेट, to lessen, L-E-S-S-E-N, lessen, that is what it means to dwindle. ठीक है, तो पैसेज में इसका एंटोनिम इस्तेमाल किया होगा, विरुद्धार्थी शब्द इस्तेमाल किया होगा, वो आपको ढूंढ के यहाँ लिखना है. ठीक है, तो ये भी मुझे याद रखना है जब मैं पैसेज पढ़ूंगी तब. इसके अलावा कुछ थ्योरी क्वेश्चंस होंगे ना, विच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस इज ट्रू अकॉर्डिंग टू द पैसेज. ओके, इनमें से कोई तो एक वाक्य एक तो पैसेज में अपियर होगा
या फिर इनमें से किसी एक वाक्य को सच सिद्ध करने वाला इंफॉर्मेशन पैसेज में होगा। ओके, तो मैं ये चारों वाक्य एक बार पढ़ लेती हूँ। सील्स पॉप आउट ऑफ आइस फॉर फन। ओके, तो ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन पैसेज में हो सकता है या नहीं, ये मुझे ध्यान रखना है। ड्विंडलिंग आइस इज अ मेजर कंसर्न फॉर द पोलार बेयर्स। तो यहाँ पे देखो, ऊपर अगर ड्विंडलिंग ये शब्द का अर्थ आपको समझ में नहीं आया है तो आप उसका एंटोनिम जो है पैसेज में ढूंढ नहीं पाएंगे। लेकिन यहाँ पे जब वो ड्विंडलिंग शब्द आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए ऑप्शन बी में इस्तेमाल करके बताया है उन्होंने वाक्य में, तो यहाँ से तो ड्विंडलिंग का मतलब आपको समझ में आ जाएगा ना बच्चों। ड्विंडलिंग आइस इज अ मेजर कंसर्न फॉर द पोलार बेयर्स, कंसर्न है पोलार बेयर्स के लिए। तो ड्विंडलिंग आइस में ड्विंडलिंग का मीनिंग यही हो सकता है कि आइस जो है वो कम होते जा रहा है। ग्लोबल वार्मिंग हैज नथिंग टू डू विद द रिसीडिंग आइस कवर। रिसीडिंग कम होते जाने वाले आइस कवर के साथ ग्लोबल वार्मिंग का कोई लेना देना नहीं, ऐसे बोल रहे हैं वो। लेस आइस मीन्स इजी कैच ऑफ सील्स फॉर बेयर्स। ओके फाइन, तो इसमें से कौन सा वाक्य पैसेज में इस्तेमाल किया गया है, या फिर इसमें से कौन से वाक्य को सच सिद्ध करने वाला इंफॉर्मेशन मेरे पैसेज में है, ये मुझे देखना है पैसेज पढ़ते वक्त। पोलार बेयर्स हंट फॉर। ओके, पोलार बेयर्स किसे हंट करते हैं, ये मुझे इंफॉर्मेशन पैसेज में ढूंढना है। व्हाट इज द प्राइमरी एम ऑफ द स्टडी बाय साइंटिस्ट इन द पैसेज। तो जो पैसेज है उसमें साइंटिस्ट ने स्टडी किया हुआ कुछ इंफॉर्मेशन होगा, उसका प्राइमरी गोल क्या है, ये पैसेज पढ़ते वक्त मुझे ध्यान देना है उसकी तरफ और वो इंफॉर्मेशन मुझे यहाँ लिखना है। आर वी गुड? ओके, हमने क्वेश्चंस को एनालाइज कर लिया है, क्वेश्चंस के बेसिस पे थीम क्या है, कैरेक्टर क्या है, पोलर बेयर्स के बारे में कुछ तो इन्फॉर्मेशन है, थीम ग्लोबल वार्मिंग का लग रहा है, ठीक है, और किस प्रकार का इन्फॉर्मेशन हमें ढूंढना है पैसेज पढ़ते वक्त, ये हमने रजिस्टर कर लिया है। अब हम पैसेज पढ़ेंगे और क्वेश्चंस आंसर करेंगे। देखो बच्चों, 12 बजे हैं अभी, ठीक है, आपके पास 5 मिनट्स है, प्लीज गो थ्रू द पैसेज एंड चूज द करेक्ट ऑप्शंस। गो ऑन, यू हैव 5 मिनट्स ऑन द क्लॉक, डू इट। चलो पढ़ो बच्चों, टाइम पास नहीं करना, अभ्यास करा रहे पूरा, नो अभ्यास करा, परीक्षा है पुढच्या आठवड्यात। प्लीज टेल मी द आंसर्स इन द लाइव चैट एज सून एज यू फिनिश। ओके, 12:03 हुआ है, 12:05 हम डिस्कस करेंगे। आपको 5 मिनट और चाहिए, 12:10 तक टाइम चाहिए, तो इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं है बच्चों, यू कैन टेक टाइम, बट प्लीज रीड एंड अटेम्प्ट द क्वेश्चंस ऑन योर ओन, प्रैक्टिस होम जाओ दे।
हुआ बच्चों आपका डन? ओके गुड अतुल, व्हाट अबाउट द अदर्स? हो रहा है बच्चों, कर रहे हो आप? देखो इसके आंसर डिस्कस करने के बाद समरी किस प्रकार लिखा जाता है ये भी हम देखेंगे, ठीक है? सो दैट्स आवर नेक्स्ट स्टेप. यू कैन टेक 5 मोर मिनट्स, फिनिश दिस ऑफ प्रॉपरली. कम ऑन. Ask me if you have any query, I will answer. Otherwise, solve. Come on, solve fast. Atul ka ho gaya hai. Baaki logon ke liye main wait kar rahi hu. Jaldi karo, fatafat khatam karo. Come on, Lopamudra, Sakshi. Sakshi is really fast generally with these things. What happened, Sakshi? Are we good? Kar rahe ho beta aap? Lopamudra, Yash. Kiran, Rohan, Ayan. Kya kar rahe ho? Come on, mujhe live chat mein batao. यश बेटा जम रहा है आपको? प्लीज मुझे लाइव चैट में बताइए. क्वेश्चन आंसर करने आ रहे हैं आपको पैसेज पढ़ के? सही ऑप्शन चुनने जम रहा है? ओ ओके, आई डिडंट नो दैट वाज फॉर दिस वन. ओके okay.
अच्छा बच्चों, लेट्स डिस्कस. गिव द पैसेज अ सूटेबल टाइटल. यू कैन सी हाउ क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग स्पेसिफिकली अफेक्ट्स पोलार बेयर्स इज द डिस्कशन इन द पैसेज. सो पोलार बेयर्स इन डेंजर वुड बी द आइडियल टाइटल टू द पैसेज. ओके, गिव अ सूटेबल एंटोनिम फॉर द वर्ड ड्विंडलिंग एज यूज इन द पैसेज. सो ड्विंडलिंग द एंटोनिम विच इज देयर इन द पैसेज इज फ्लरिश. ओके, फ्लरिश यानी कि कोई चीज बढ़ना. ट्रेड इज फ्लरिशिंग, यानी कि जो व्यापार है वो बढ़ रहा है, अच्छा हो रहा है. ओके, सो ड्विंडलिंग फ्लरिशिंग. एंटोनिम्स, विरुद्धार्थी शब्द. विच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस इज ट्रू टू द पैसेज. ड्विंडलिंग आइस, आइस जो कम होते जा रहा है, इज अ मेजर कंसर्न फॉर द पोलार बेयर्स. ओके, सो क्वेश्चन 3, ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर. पोलार बेयर्स हंट फॉर सील्स, अदर बेयर्स, आइस ग्लेशियर्स, बोथ ए एंड बी. सो दे डू नॉट हंट फॉर अदर बेयर्स, दे हंट फॉर सील्स. सो फोर्थ क्वेश्चन ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर. वॉट इज द प्राइमरी एम ऑफ द स्टडी बाय साइंटिस्ट इन द पैसेज. प्राइमरी एम क्या है? पोलार बेयर्स आर लूजिंग वेट इन अ सीजन वेयर दे शुड एक्चुअली बी गेनिंग वेट. तो वो सील्स को जो है हंट नहीं कर पा रहे, ये इशू है ना. तो आप देख सकते हो फिफ्थ क्वेश्चन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी. आर वी गुड? प्लीज लेट मी नो इन द लाइव चैट इफ यू गॉट दिस करेक्ट. ओके, वन रॉन्ग. वन रॉन्ग, हाँ चलेगा, नो प्रॉब्लम. ठीक है, वो क्या है, प्रैक्टिस के साथ आ जाएगा. और भी कई पैसेजेस है उस पीडीएफ में जिसे आप प्रैक्टिस कर सकते हो. ओके, सो नाउ वी फिनिश द फर्स्ट एस्पेक्ट ऑफ कॉम्प्रिहेंशन स्किल वेयर वी हैव टू रीड अ पैसेज एंड आंसर अ कपल ऑफ क्वेश्चंस. ओके, लेट्स मूव ऑन टू द सेकेंड एस्पेक्ट ऑफ द चैप्टर, दैट इज समरी राइटिंग. ओके, लेट्स लुक एट समरी राइटिंग. शैल वी डू दैट गाइज? एक अच्छा समरी जो है वो किस प्रकार लिखा जाता है ये देखते हैं बच्चों. देखो दो चीजें हैं, ठीक है. एक है समरी राइटिंग जो आपके सिलेबस का हिस्सा है, दूसरा है प्रेसी राइटिंग जो सीएस के बच्चों के लिए उनके सब्जेक्ट का हिस्सा नहीं है, सीए के बच्चों को दोनों है, समरी भी है प्रेसी भी है. ठीक है ना, यहाँ पे हम समरी राइटिंग के बारे में डिस्कस करने वाले हैं. समरी लिखना यानी कि क्या, एक पैसेज को पढ़ना, उसके अंदर के मेन पॉइंट और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करना और उसके बाद उन मेन पॉइंट्स और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स को कंपाइल करके इन शॉर्ट लिखना, इसे कहते हैं समरी राइटिंग. मैम समरी और प्रेसी में फर्क क्या होता है? समरी और प्रेसी में फर्क ये होता है बच्चों कि प्रेसी में आप पैसेज को पढ़ते हैं, उसमें उसके मेन पॉइंट्स और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करते हैं, उन्हें आइडेंटिफाई करने के बाद आपके खुद के शब्दों में ध्यान दो, आपके खुद के शब्दों में आप उन्हें रिप्रोड्यूस करते हैं, तब होता है प्रेसी. समरी में इतने मेहनत करने की जरूरत ही नहीं है, आपको केवल क्या करना है, पैसेज पढ़ना है, मेन पॉइंट सबॉर्डिनेट पॉइंट को आइडेंटिफाई करना है और उसे कंपाइल करके लिखना है. खाली कंपाइल करके लिखते वक्त ना दो चीजों की तरफ ध्यान देना, पहला प्रेपोजिशंस इस्तेमाल करना और दूसरा ट्रांजिशन वर्ड्स का इस्तेमाल करना. मैम प्रेपोजिशन और ट्रांजिशन वर्ड्स इस्तेमाल करने की क्या आवश्यकता है? देखो बच्चों, जब आप मेन पॉइंट्स और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करके उन्हें कंपाइल करते हो तो फॉर्म होने वाला जो पैराग्राफ है उसमें कोहरेंस होना जरूरी है. कोहरेंस यानी कि क्या, वन सेंटेंस शुड नेचुरली लीड टू अनदर सेंटेंस, राइट. ऐसे नहीं लिखना चाहिए, ऐसे नहीं दिखना चाहिए ना कि एक पैसेज है उसमें से इधर उधर से काट छाट के लिख दिया बस, ऐसे नहीं. समरी जो है उसमें एक इंटरनल कोहरेंस, वन सेंटेंस नेचुरली लीडिंग टू अनदर इज इंपॉर्टेंट. ओके, तो इसके तरफ आपको ध्यान देना है. समरी का क्वेश्चन एग्जाम में आपको किस प्रकार से आता है देखो बच्चों, आपको समरी टाइप करने के लिए नहीं आता है कि पैसेज दिया है और समरी टाइप करने बोला है आपको, ऐसे नहीं आता है. वो समरी आपको लिख के देते हैं लेकिन उस समरी के जो मेन पॉइंट्स और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स है ना उसे वो ब्लैंक छोड़ते हैं और वो ऑप्शन नीचे दिए गए होते हैं उनमें से सही ऑप्शन आपको चुन के वो ब्लैंक फिल करना पड़ता है. ये मैं किसके लिए बोल रही हूँ, सी एस के बच्चों के लिए बोल रही हूँ.
सीए के बच्चों को मेन पॉइंट्स और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स आइडेंटिफाई करके पूरा समरी लिखना पड़ता है, उनका रिटन पेपर होता है, उनका आपसे पूरी तरह अलग होता है। समरी जब सीएस के बच्चे लिखते हैं तो फिल इन द ब्लैंक्स जैसे होता है, एक पैराग्राफ दिया होता है उसमें कुछ ब्लैंक्स होते हैं, वो ब्लैंक्स सीएस के बच्चों को फिल करना पड़ता है करेक्ट ऑप्शंस डाल के, ठीक है। लेकिन हम समरी राइटिंग पढ़ते वक्त अच्छे से पढ़ेंगे कि पैसेज को पढ़ के उसके मेन पॉइंट सबॉर्डिनेट पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करके कंपाइल करके किस प्रकार लिखना है ये हम देखेंगे। आर यू रेडी? शैल वी डू दिस? कम ऑन टेल मी इन द चैट, आर यू रेडी? लेट्स डू दिस। बोलो बच्चों, पहला एस्पेक्ट जो था कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स का कि पैसेज पढ़ के क्वेश्चन कैसे आंसर करना है, आपको अच्छे से समझ में आया? आगे बढ़े, समरी राइटिंग देखे। बोलो साक्षी, बोलो लोपमुद्रा, हे यश, शैल बी प्रोसीड? बच्चे ऐसे डबल डबल एस के साथ जब यस भेजते हैं मुझे, तो यस मैम, यस, लेट्स प्रोसीड। सो देयर आर थ्री स्टेप्स, ओके। वन, इट इज अ कंडेंस्ड वर्जन ऑफ अ लॉन्गर एसे। तो जो आपका पैसेज है वो आपका मेन पैसेज है, उसका एक कंडेंस्ड छोटा वर्जन यानी कि समरी, ओके। योर एम इज टू गिव अ बेसिक आइडिया ऑफ द ओरिजिनल टेक्स्ट, वॉट इट वॉज अबाउट एंड वॉट द ऑथर वॉन्टेड टू कम्युनिकेट। यही तो बोला मैंने अभी, मेन पॉइंट और सबॉर्डिनेट पॉइंट को आइडेंटिफाई करके कंपाइल करना है। अ समरी शुड नॉट बी मोर देन 25% ऑफ द ओरिजिनल टेक्स्ट। इसकी तरफ आपको खास ध्यान देने की आवश्यकता नहीं, वो वैसे ही होता है। बाई डिफॉल्ट समरी विल बी ओनली 25% ऑफ द टेक्स्ट। क्यों? क्योंकि टेक्स्ट में जो एग्जाम्पल्स है, जो पर्सनल एक्सपीरियंसेस नरेट किए गए हैं, जो ओपिनियंस है, उन्हें आप वैसे ही नजरअंदाज कर देते हो। जब आप समरी लिखते हो तो आप केवल उन मुद्दों को कंसिडर करते हो जहां मुद्दे की बात की गई है, राइट? मेन पॉइंट्स एंड सबॉर्डिनेट पॉइंट्स यू विल आइडेंटिफाई, यू विल कंपाइल एंड रीराइट, यू विल डिच एग्जाम्पल्स, यू विल डिच द राइटर्स ओपिनियंस, वेर एवर दिस पर्सनल एक्सपीरियंस यू विल डिच दैट, ओके। यू विल टेक ओनली द मेन पॉइंट्स एंड द सबॉर्डिनेट पॉइंट्स, कंपाइल देम एंड राइट अ समरी, ओके। कंडेंस द एसे इन टू नोट्स एंड देन अ समरी, इट मस्ट इंक्लूड ऑल द मेन पॉइंट्स दैट वुड बी देयर इन द नोट्स। अब्रीविएशंस मस्ट नॉट बी यूज्ड। दो चीजें हैं बच्चों, ध्यान दो मेरी तरफ, ध्यान दो मेरी तरफ, लेट मी हैव योर एब्सोल्यूट एंड अनकंडीशनल अटेंशन। अब्रीविएशन शुड नॉट बी यूज्ड। अब्रीविएशन यानी कि क्या? शॉर्ट फॉर्म्स, ओके। फॉर एग्जाम्पल, प्रॉब्लम के लिए प्रॉब, PROB, प्रॉब बोल दिया। इंट्रोडक्शन के लिए इंट्रो ऐसे बोल दिया। ये आप समरी राइटिंग में इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो मैम वो दूसरी चीज क्या थी जिसके बारे में आप बात कर रहे थे? बच्चों मैं एक्रोनिम्स के बारे में बात कर रही थी। एक्रोनिम्स जो है उन्हें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ये मुझे आपको बताना था। एक्रोनिम्स यानी कि क्या बच्चों? ISRO, इंटरनेशनल स्पेस रिसर्च ऑर्ग, सॉरी इंटरनेशनल बोला, इंडियन, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, राइट? सो हियर यू कैन सी, इंडियन में से आई निकाला है, स्पेस में से एस निकाला है, रिसर्च में से आर निकाला है और ऑर्गेनाइजेशन में से ओ निकाला है। ऐसे जब करके एक्रोनिम बनाया जाता है ना, उसे आप समरी में इस्तेमाल कर सकते हैं, वो लेजिट है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। तो इसरो, SPPU, सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी, ओके, यू कैन यूज इट, ओके। सिमिलरली नासा, आईसर, ऑल ऑफ दिस यू कैन यूज, दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम। NID, JNU, यू कैन यूज, इट इज नॉट अ प्रॉब्लम, ओके, बिकॉज दे आर एक्रोनिम्स, ओके। एक्रोनिम्स अलाउड, अब्रीविएशंस नॉट अलाउड। आर वी गुड? समझ में आया आपको? मूविंग ऑन, यूज शॉर्ट एंड क्रिस्प सेंटेंसेस एज अपोज टू डिटेल एंड लॉन्ग वंस ऑफ द ओरिजिनल कंटेंट। तो जो ओरिजिनल कंटेंट है उसमें डिटेल और लंबे वाक्य इस्तेमाल किए गए हैं,
इसमें आप क्या इस्तेमाल करेंगे, शॉर्ट सेंटेंसेस विच आर टू द पॉइंट. वैसे भी आपको सिर्फ मेन पॉइंट्स और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स एनलिस्ट करने हैं. इट डज नॉट हैव अ टाइटल, इसको यार डबल अंडरलाइन करके रखो. समरी को टाइटल नहीं होता है बच्चों, समरी का टाइटल होता है समरी. जब आप प्रेसी लिखते हैं ना, प्रेसी को टाइटल डालते हो आप. ठीक है, आर वी गुड. जो प्रेसी आपके सिलेबस में है ही नहीं सीएस के बच्चों को, तो आपको उसकी तरफ ध्यान देने की आवश्यकता भी नहीं. समरी डज नॉट हैव अ टाइटल, समरी का टाइटल होता है समरी. आर वी गुड, समझ में आया आपको? शैल वी प्रोसीड? टेल मी इन द लाइव चैट, आर वी गुड? कम ऑन फास्ट. ये जो भी मैं बताती हूँ एक्रोनिम और अब्रीविएशन में फर्क क्या होता है, क्या आप इंक्लूड कर सकते हो, क्या डिस इंक्लूड कर सकते हो. फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला कि जो मेन पैसेज है उसमें जो एग्जाम्पल्स होते हैं उसे हम समरी में इंक्लूड नहीं करते. जो ओपिनियन होता है राइटर का उसे हम समरी में इंक्लूड नहीं करते हैं. अगर कोई पर्सनल एक्सपीरियंस नरेट किया है पैसेज में उसे हम समरी में इंक्लूड नहीं करते हैं. सिर्फ मेन पॉइंट्स और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स को इंक्लूड करते हैं. तो क्या करना है क्या नहीं करना है, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको जो प्रिंटआउट मैंने दिया गया है जहाँ पे इन मुद्दों को मैंने एनलिस्ट किया है वहां पे आप मार्जिन में ये सब लिख के रखते होंगे. आपको रिविजन के वक्त ये जरूरी पड़ेगा. दिस विल बी वेरी यूजफुल फॉर यू द नाइट बिफोर द एग्जामिनेशन. ऑल गुड? ओके, चेक दिस आउट. अभी मेरे सामने पैसेज आया, मैं पैसेज पढ़ूंगी क्या? पैसेज नहीं पढ़ूंगी, पहले क्वेश्चन पढ़ूंगी. व्हाट आर द इंडिकेटर्स ऑफ रीफ डीके? ठीक है, तो जो रीफ है वो डीके हो रहा है, इसके इंडिकेटर क्या है ये मुझे ध्यान देना है पैसेज पढ़ते वक्त. हाउ डस एल्गे कैरी आउट द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस? तो एल्गे किस मैनर में, हाउ क्वेश्चन वर्ड आया ना, तो मैनर है ये मुझे पता है. How does algae carry out the process of photosynthesis? तो किसी चीज का मैनर मुझे नोट करना है जब मैं पैसेज पढ़ रही हूं तो. और मेरे की वर्ड क्या है, algae, photosynthesis. Okay. How is man responsible for destruction of natural reef? फिर से how? तो किसी और चीज का भी मैनर मुझे देखना है. मेरे की वर्ड इस क्वेश्चन में है मैन, डिस्ट्रक्शन, नेचुरल रीफ. ठीक है, ओके. राइट अ समरी ऑफ द अबव पैसेज. हाँ ठीक है, वो मैं कर लूंगी बाद में. तो पहले मुझे ये तीन क्वेश्चंस को आंसर करना है और उसके बाद समरी के तरफ देखना है. राइट, यहाँ पे मैंने ऑप्शंस दिए नहीं है, आप प्लीज ये क्वेश्चन का आंसर पैसेज से ढूंढिए और एक वाक्य में उस क्वेश्चन को आंसर करने का प्रयास कीजिए. ओके, आई विल गिव यू लाइक 5 मिनट्स. Read the passage, answer the first 3 questions. Fourth question हम साथ में करेंगे. Okay? I'll give you 5 minutes. Read the passage, answer the 3 questions. Go on. 12:24 हुआ है, 5 minutes है आपके पास. Please read the passage, answer the first 3 questions. Dushyant sir is online. कुछ भी
इफ देर इज एनी वर्ड और एनी फ्रेज द मीनिंग ऑफ विच यू डू नॉट अंडरस्टैंड वाइल रीडिंग द पैसेज प्लीज आस्क मी आई विल आंसर. ठीक है चलो फटाफट पैसेज पढ़ो और वो तीन क्वेश्चन आंसर करो, चौथा हम साथ में करेंगे. मैं आपको दिखाऊंगी कैसे मैं मेन पॉइंट्स और सबॉर्डिनेट पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करती हूँ, किस प्रकार मैं उन्हें कंपाइल करती हूँ और फाइनल समरी जो है वो कैसे प्रोड्यूस किया जाता है, ये मैं आपको बताऊंगी. पहले तीन क्वेश्चन तो खत्म करो चलो फटाफट, और मुझे लाइव चैट में बताओ क्या कर रहे हो. डन गुड साक्षी, व्हाट अबाउट द अदर्स. साक्षी कुछ ज्यादा ही फास्ट है, उसकी स्पीड को मैं मतलब पूरे क्लास का हो गया होगा ऐसे अज्यूम नहीं कर सकते. गो ऑन अदर स्टूडेंट्स. घाई नहीं है, हाँ मैं भी बोल देता हूँ मेरा हो गया है मतलब क्लास आगे बढ़ेगा, ऐसे नहीं करना है. करो एक्चुअली सॉल्व, परीक्षा है तुमसे पुढ़चा आठवड्यात, अभ्यास करा पुरानो. ओके अतुल आर वी गुड. ओके बच्चों ये देखिए, व्हाट आर द इंडिकेटर्स ऑफ रीफ डीके. आई होप यू गॉट द सेम आंसर. टिपिकल सिम्टम्स ऑफ रीफ डिक्लाइन आर डिस्टेबलाइज्ड हर्बीवोर पॉपुलेशंस एंड एन इंक्रीजिंग अबंडेंस ऑफ एल्गे एंड फिल्टर फीडिंग एनिमल्स. ये आपका करेक्ट आंसर है, मेरे ख्याल से ये पहले ही पैराग्राफ में है. Isn't it or not? Please continuously talk to me in the live chat. Okay. How does algae carry out the process of photosynthesis? Symbiotic cells of algae, known as zooxanthellae, carry out photosynthesis using the metabolic wastes of the coral, thereby producing food for themselves, for their corals, hosts, and even for other members of the reef community. ये आपको पहला आंसर जो हमें मिला है उसी के आजू बाजू में है. हाउ इज मैन रेस्पॉन्सिबल फॉर नेचुरल रीफ. अब ये वाला आंसर जो है आपको दो तीन जगह से ढूंढ के लिखना पड़ा होगा. एग्रीकल्चर स्लैश एंड बर्न लैंड क्लियरिंग सीवेज डिस्पोजल एंड मैन्युफैक्चरिंग दैट क्रिएट वेस्ट बाई प्रोडक्ट्स
all increase nutrient loads in these waters. Declines in reef communities are consistent with observations that nutrient input is increasing in direct proportion to growing human populations. Human population jaise badh raha hai, वैसे न्यूट्रिएंट इनपुट पानी में बढ़ रहा है, वैसे रीफ डिक्लाइन हो रहा है. देयर बाय थ्रेटनिंग रीफ कम्युनिटीज सेंसिटिव टू सटल चेंजेस इन न्यूट्रिएंट इनपुट टू देयर वाटर्स. आर वी गुड? डिड यू गेट दीज थ्री क्वेश्चंस करेक्ट? प्लीज लेट मी नो इन द लाइव चैट सो दैट वी कैन प्रोसीड एंड लुक एट समरी राइटिंग. ए अतुल, क्या यार, हमेशा एक रॉन्ग. क्या मतलब, तुझे नजर ना लगे इसलिए तू ऐसे करता है क्या? आहा साक्षी, कस मन जुळलीत ना आपली. गुड जॉब. व्हाट अबाउट द अदर्स? देर आर सो मेनी किड्स इन द चैट. आर यू गाइस सॉल्विंग और नॉट? प्लीज सॉल्व. देखो बच्चों, एक दिन पहले आपको पीडीएफ इसलिए देती हूँ ताकि आप प्रिंटआउट निकाल के रखो क्लास से पहले. नहीं नहीं अतुल, ऐसे नहीं होगा. देर आर मेनी मोर कॉम्प्रिहेंशन ना इन दैट पीडीएफ विच यू कैन प्रैक्टिस. बाय द एंड ऑफ इट यू विल बी वेल वर्स्ड विद इट. डोंट वरी, यू विल बी गुड. यू विल बी जस्ट फाइन बिफोर द एग्जाम. डोंट वरी. ओके, मराठी नहीं आती. ओके, मैं क्या करती हूँ ना, मैं जो भी बोल रही हूँ वो मैं इंग्लिश में पढ़ती हूँ, फिर मैं हिंदी में बताती हूँ, फिर वही चीज मैं मराठी में बताती हूँ. तो ओके, लेट्स प्रोसीड गाइस. ये देखो बच्चों, जब आप पैसेज पढ़ते हो तो ये जो मैंने हाईलाइट किए है ना मुद्दे, ये आपके मेन पॉइंट है. तो आपको ये पॉइंट्स को आपके समरी में इंक्लूड करना है. बाकी जो आपको अभी भी ब्लू कलर में नजर आ रहे हैं उन्हें आप एज इट इज डिलीट कर सकते हो. लेकिन मैम, ये जो रेड कलर में दिख रहा है वो काफी ज्यादा दिख रहा है. हाँ, काफी ज्यादा दिख रहा है, पर आपने बोला था ना 25% ही होना चाहिए समरी मेन पैसेज का. तो इतना सारा रेड में जो दिख रहा है वो आप इंक्लूड करेंगे तो वो समरी 25% नहीं होगा, 25% से ज्यादा होगा. नहीं बच्चों, मैं इंक्लूड करते वक्त इन मुद्दों में, ये मुद्दे जो है जिन्हें मैंने रेड में हाईलाइट किया है, उसमें से भी कई चीजों को मैं निकाल दूंगी. फिलहाल हम ये पढ़ते हैं और देखते हैं कि कैसे ये जो रेड में हाईलाइट किए गए मुद्दे हैं ये मेन पॉइंट्स हैं. कोरल रीफ्स आर वन ऑफ द मोस्ट फ्रजाइल, बायोलॉजिकली कॉम्प्लेक्स एंड डाइवर्स मरीन इकोसिस्टम्स ऑन अर्थ. दिस इकोसिस्टम इज वन ऑफ द फैसिनेटिंग पैराडॉक्सेस ऑफ द बायोस्फीयर. तो आप देख सकते हैं जो पहला वाक्य है और जो दूसरा वाक्य है उसमें दोनों में यही बोला है कि कोरल रीफ्स बहुत भारी है, तो दोनों इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है. दूसरा मैं डिलीट कर देती हूँ, सिर्फ पहले में जो बोला है वो मैं इंक्लूड करूंगी. फाउंड अलोंग द सी कोस्ट दे आर फॉर्म्ड इन वेरियस शेप्स एंड साइजेस. अब जो कोरल रीफ्स है वो सी कोस्ट के यहाँ पे पाए जाते हैं. ये फिर से मेंशन करना जरूरी नहीं है क्योंकि ऊपर जो पहला वाक्य है जिसे मैंने समरी में इंक्लूड करने डिसाइड किया है उसमें मरीन इकोसिस्टम्स ये शब्द आए हैं. तो फाउंड अलोंग द सी कोस्ट ये जो है इसे मैं डिस इंक्लूड कर सकती हूँ. तो आप देख सकते हैं उस वाक्य के उस एस्पेक्ट को मैंने रेड में हाईलाइट नहीं किया है. उसका जो नेक्स्ट हाफ है उसे मैंने हाईलाइट किया है क्योंकि वो वेरियस शेप्स और साइजेस में पाए जाते हैं. ये कहीं पर भी मेंशन नहीं है, ये न्यू पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, ये इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, उसे मैंने मेरे समरी में इंक्लूड करना है. They constitute as one of the beautiful creations of nature. General information. Delete. Symbiotic cells of algae known as zooxanthellae
carry out photosynthesis using the metabolic waste of the coral, thereby producing food for themselves, for their corals, hosts and even for other members of the reef community. तो ये तो पूरा वाक्य बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. उनका फंक्शनिंग किस प्रकार से होता है और वो उनके आजू बाजू के लोगों के लिए कितने महत्वपूर्ण है, ये इस एक वाक्य में बताया है. तो इसमें से कुछ भी मैं डिलीट नहीं कर सकती, मुझे वो वैसे के वैसे लेना होगा. दिस सिम्बायोटिक प्रोसेस अलाउज ऑर्गेनिजम्स इन द रीफ कम्युनिटी टू यूज स्पार्स न्यूट्रिएंट रिसोर्सेज एफिशिएंटली. तो ये मुझे इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये यही बात जो है वो जो रेड में मैंने हाईलाइट की है उसमें कवर हो रहा है. तो ये मैं डिलीट कर देती हूँ. अनफॉर्चुनेटली फॉर कोरल रीफ्स हाउएवर अ वैरायटी ऑफ. अच्छा, तो आगे जो रेड में हाईलाइट किया है वो यही बताता है कि ह्यूमन एक्टिविटीज कैसे कोरल रीफ्स के डिक्लाइन होने का कारण है. तो फिर से वो कारण है, ऐसे उठा के बोलने की जरूरत नहीं है. तो वो ब्लू वाला हिस्सा मैंने डिलीट कर दिया. Human activities are causing worldwide degradation of shallow marine habitats by adding nutrients to the water. ठीक है? Agriculture, slash and burn land clearing, sewage disposal and manufacturing that create waste byproducts all increase nutrient loads in these waters. ठीक है? तो ये जो activities है इनके वजह से पानी में जो nutrient level है वो ऊपर जा रहा है. Typical symptoms of reef decline are destabilized herbivore populations and an increasing abundance of algae and filter feeding animals. Decline in reef communities are consistent with observation that nutrient input is increasing in direct proportion to growing human population, thereby threatening reef communities sensitive to subtle changes in nutrient input in their water. अच्छा, तो आप देख सकते हैं जो first half है और last half है वो यही बोल रहा है कि reefs को problem हो रहा है. तो उसे मैं निकाल देती हूँ और क्यों प्रॉब्लम हो रहा है केवल उतने हिस्से को मैं मेरे समरी में इंक्लूड करूंगी. तो आप समझ रहे हैं ना, मैंने क्या बोला था आपको पहले कि आप पैसेज पढ़ोगे, इसमें जो एग्जांपल्स है उसे डिलीट करोगे, जो ओपिनियंस है उन्हें डिलीट करोगे, पर्सनल एक्सपीरियंस है तो उसे डिलीट करोगे. लेकिन ये पैसेज में आप देख सकते हो ये तीनों में से कुछ भी अपीयर नहीं होता है. लेकिन फिर भी मैं डिसाइड करती हूँ कि मुझे ये इंक्लूड करना है, ये नहीं इंक्लूड करना है. कौन से बेसिस पे मैं डिसाइड करती हूँ कौन सा इंक्लूड करना है कौन सा नहीं इंक्लूड करना है. ये जो मेरा थिंकिंग प्रोसेस है इसे आपको इमिटेट करना है बच्चों. मैं देखती हूँ कौन सा इंफॉर्मेशन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है. अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके पास ये पैसेज पढ़ने का वक्त नहीं है और केवल समरी पढ़ने का वक्त है, तो इस पैसेज में ऐसे कौन से पीसेज ऑफ इंफॉर्मेशन है जो उसे पता होना ही चाहिए, कौन सा प्रकार का इंफॉर्मेशन है जो रिपीट हो रहा है, कौन सा इंफॉर्मेशन है जो जनरल है, उसे मैं डिलीट कर देती हूँ. ओके, इस प्रकार से मैं समरी प्रिपेयर करती हूँ. तो इसमें जो मैंने रेड में हाईलाइट किया है उसे मैंने लिखा है, देखो. लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या होता है ना कि मेन पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करके उन्हें कंपाइल करके लिख दिया. इसमें प्रॉब्लम ये होता है कि ये जो टेक्स्ट आपके आंखों के सामने अभी है बच्चों, देखो, दो मिनट लेके पढ़ो, ये जो टेक्स्ट आपके आंखों के सामने आप देख सकते हो, इट्स नॉट अ वेल कनेक्टेड पीस ऑफ टेक्स्ट. वन सेंटेंस इज नॉट नेचुरली लीडिंग टू अनदर. ऐसे लग रहा है इधर उधर से काट छाट के लिखा है कि नहीं. दो मिनट देती हूँ, पढ़ो, पढ़ के देखो, ये अजीब लग रहा है. कोहरेंट लग रहा है क्या? वेल कनेक्टेड पीस ऑफ टेक्स्ट लग रहा है क्या? चलो लाइव चैट में मुझे बताओ, व्हाट डू यू थिंक ऑफ दिस दैट यू आर रीडिंग राइट नाउ? इट्स वियर्ड, राइट?
We are good, right? Exactly. So now I will connect it, right? यहाँ पे आप देख सकते हैं, कोरल रीफ्स आर वन ऑफ द मोस्ट फ्रेजाइल बायोलॉजिकली कॉम्प्लेक्स एंड डाइवर्स मरीन इकोसिस्टम्स ऑन अर्थ विच आर फॉर्म्ड इन वेरियस शेप एंड साइजेस. सिम्बायोटिक सेल्स ऑफ एल्गे नोन एज जूसैंथले कैरी आउट फोटोसिंथेसिस यूजिंग द मेटाबॉलिक वेस्ट ऑफ द कोरल, देयर बाय प्रोड्यूसिंग फूड फॉर देमसेल्व्स, फॉर देयर कोरल होस्ट एंड इवन फॉर अदर मेंबर्स ऑफ द रीफ कम्युनिटी. हाउएवर Human activities are causing worldwide degradation of shallow marine habitats by adding nutrients to the water due to agriculture, slash and burn land clearing, sewage disposal and manufacturing that create waste byproducts. Typical symptoms of reef decline are destabilized herbivore population and an increasing abundance of algae and filter feeding animals. Thus, we can see that declines in reef communities are consistent with observations that nutrient input is increasing in direct proportion to growing human populations. Are we good? Do you understand? Can you see how the sentences have been rearranged? Words like however and thus have been added to create a well-connected piece of text. Are we good? Do you understand? Please let me know in the live chat. Exactly. So it is my humble request to you, please write down this summary. जैसे आपने वो तीन क्वेश्चंस को आंसर किया, ये आपके चौथे प्रश्न का मॉडल आंसर है बच्चों. प्लीज राइट डाउन दिस समरी, हाथ के नीचे से जाने दो, पैसेज आंखों के सामने रखो और समरी लिख के लो, हाथ के नीचे से जाने दो. हाउएवर, दस, इसे अंडरलाइन करना क्योंकि ये चीजें आपने इंक्लूड की है टू मेक इट अ वेल कनेक्टेड पीस ऑफ टेक्स्ट. हाथ के नीचे से जाने दो, बेहतर समझ में आता है. कोई क्वेरी आता है जब आप ये लिख रहे हो, कोई वर्ड है, कोई फ्रेज है जो आपको ठीक से समझ में नहीं आ रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा है ये इंक्लूड क्यों किया है, तो आप मुझे पूछिए, मैं आपका डाउट सॉल्व करूंगी. बट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, कम ऑन, राइट दिस डाउन. नेक्स्ट आपको खुद से करना है, मैं नहीं बताऊंगी. ये आंसर मैंने बताया ना समरी का, मेन पॉइंट कौन से मैंने आइडेंटिफाई किया, उसको काट छाट के कैसे लिखा है वो दिखाया, फिर उसको समरी में कैसे बना वो दिखाया. ये आपको खुद करना है अगले कॉम्प्रिहेंशन के लिए. Please write down this model answer. I'll give you 5 minutes to write down the model answer. 12:45 हुआ है, 12:50 we will discuss, we'll move on to the next comprehension. Please write down this summary. फोटो निकाल के मत रखो, फोन के गैलरी में सेव होता है. हाथ के नीचे से जाने दो, दिमाग में सेव होगा, एग्जाम में काम आएगा. Go on, write it.
वी आर गुड गाइज, कम ऑन, आई गिव यू टू मोर मिनट्स, फिनिश इट ऑफ, लेट्स प्रोसीड एंड टेल मी इन द चैट, इज इट डन, शैल वी मूव ऑन. चलो नेक्स्ट, जिनका हो गया है वो अगला कॉम्प्रिहेंशन अटेम्प्ट करे. Do not read the comprehension. What is our first step? We'll go and read the questions. We will understand the questions. We will understand which type of information to look for when reading the passage. Then we will read the passage. Fatafat answer the questions. Okay? Then identify main points and subordinate points and write a summary. Okay? If you're done with the summary, go and solve the next question. I will wait for another 2 minutes before I change the slide here on YouTube. But you have the next comprehension, don't you? It's there in the PDF that I shared with you. Go on, solve the next comprehension. Chalo karke dikhao. Guys, let's move on. Go on. A nice passage about Madame Marie Curie, right? Solve.
कुछ तो बोलो बच्चों चैट में। हो गया आपका? पिछले इसका समरी लिख के हो गया या ये वाला मैरी क्यूरी वाला पैसेज सॉल्व करके हो गया? चारों हो जाने चाहिए। हाँ क्वेश्चन आंसर द फर्स्ट थ्री क्वेश्चंस एंड राइट डाउन द समरी देन वील डिस्कस दिस एंड वील कंक्लूड क्लास। कम ऑन हे वंशिका हे साक्षी कूल कूल गुड वी डन वी गुड ओके गाइस ओके। व्हाट डिड मैरी नॉट लाइक अबाउट द वॉसो यूनिवर्सिटी? मैरी डिड नॉट लाइक दैट द यूनिवर्सिटी ऑन यूनिवर्सिटी इन वॉसो वॉज क्लोज फॉर वीमेन। ओके व्हाट वॉज द फर्स्ट स्टेप दैट मैरी टुक टूवर्ड्स बिकमिंग अ साइंटिस्ट? मैरीज फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स बिकमिंग अ साइंटिस्ट वॉज टू कंप्लीट हायर एजुकेशन for which she defiantly left Poland. Defiantly, she defied the norms there. उन्हें नाकार के वो निकली पोलैंड से and in 1891 entered the Sorbonne, a French university where she completed her doctorate in physics. How did Marie deal with the desolation caused by her husband's death? Desolation, loneliness, sadness. After her husband's death, Mary recalled their close relationship and the joy that they had shared in scientific research. Curie's feeling of desolation finally began to fade when she was asked to succeed her husband as a physics professor at the Sorbonne. ये direct answers है, ये passage में available है. अगर आपको इन्हें ढूंढने में तकलीफ हुई हो और इनमें से कोई answer मिला नहीं हो, तो please मुझे अभी इसी वक्त live chat में बताइएगा. मैं आपको पैसेज में आंसर कहां पे ये पॉइंट आउट करके बताऊंगी. ऑल आंसर्स करेक्ट ओके साक्षी गुड. अतुल बेटा बता मुझे सारे आंसर मिले तुझे या मैं आपको ये ढूंढ के बताऊं पैसेज में? आर वी गुड? करेक्ट ओके गुड. देखिए बच्चों ये वो पॉइंट्स हैं जो मैंने पैसेज में से ढूंढ के लिखे हैं जो इम्पोर्टेंट है मेरे समरी के लिए. एक तो मैंने ये वाला मुद्दा लिया, डॉटर ऑफ अ फिजिक्स प्रोफेसर मैरी वाज बोर्न इन 1867 इन वॉर्सो पोलैंड एंड वाज ग्रेटली इन्फ्लुएंस्ड बाय द वंडर्स ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. ये वाक्य महत्वपूर्ण है, इसमें उनका बर्थ ईयर उनका लोकेशन और साइंस एंड टेक्नोलॉजी उन्हें पसंद था ये इन्फॉर्मेशन है. Fascination for learning prompted her to continue with her studies even after school. Disgruntled की वॉर्सो में वो वुमेन को अलाउ नहीं करते हैं, वो फ्रांस है, उन्होंने पोलैंड छोड़ा और वो फ्रांस आई, ये बात महत्वपूर्ण है. उसके अलावा वो प्योर क्यूरी से कब मिले, उनका विवाह हुआ, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है तो ये मैंने इंक्लूड किया है. एंड मैरी क्यूरी और प्योर क्यूरी वो रेडियम पे काम कर रहे थे, उसके लिए उन्हें आगे जाके नोबेल प्राइज भी मेरे ख्याल से मिला है. तो ये चीजें जो महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है उन्हें मैंने इंक्लूड किया है. आप देख सकते हैं इसे मैं बाद में आगे जाके एक समरी में कंडेंस करती हूँ. राइट, मैरी वॉज बॉर्न इन 1867 इन वॉर्सो पोलैंड टू अ फिजिक्स प्रोफेसर एंड वॉज ग्रेटली इन्फ्लुएंस्ड बाय द वंडर्स ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. प्रोनाउन ऐड करके नेक्स्ट वाक्य स्टार्ट करती हूँ. शी वॉन्टेड टू कंटिन्यू विथ हर स्टडीज इवन आफ्टर स्कूल. However, she was disgruntled to learn that the university in Warsaw was closed for women. Determined to complete higher education, she defiantly left Poland in 1891, entered the Sorbonne, a French university, where she completed her doctorate in physics. ये आप देख सकते हो दो छोटे छोटे वाक्य थे, उन्हें मैंने combine कर दिया. Here, again, एक transition word add किया coherence के लिए. Here, Mary met Pierre Curie and they were married in 1895.
A short time after they discovered radium, Pierre was killed by a horse-drawn wagon in 1906. Despondently, Mary recalled their close relationship and the joy that they had shared in scientific research. Also, having two young daughters to raise by herself greatly increased her distress. Curie's feeling of desolation finally began to fade when she was asked to succeed her husband as a physics professor at the Sorbonne, becoming the first woman to be given a professorship at the world-famous university. In 1911, Mary received the Nobel Prize in Physics for isolating radium. Although Marie Curie eventually suffered a fatal illness from her long exposure to radium, she never became disillusioned about her work. Regardless of the consequences, she had dedicated herself to science and to revealing the mysteries of the physical world. Ye summary, main aapko screen pe 2 minute rehne deti hu. Please go through the passage. Agar aapne aur maine jo main points identify kiya hai, inme kuch alag alag hai, to aap please live chat mein mujhe bataiye. Main aapko batati hu ki aapne jo point mahatvapurna samjha, wo क्यों मैंने उसे समरी में इंक्लूड नहीं किया, ये मैं आपको बताऊंगी. हाउ आई केम अप विद द समरी, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस. इफ यू डोंट आस्क मी क्वेश्चंस इन द लाइव चैट एंड आई विल आंसर यू, एंड इफ वी आर गुड विद दिस प्लीज लाइक राइट दिस डाउन एज अ मॉडल आंसर. दिस इज द अप्रोप्रिएट समरी. थैंक्स अभिषेक, थैंक यू सो मच, विश यू द सेम. आर वी गुड बच्चो, समझ में आ रहा है आपको? आर वी गुड विथ कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स? शैल वी कंक्लूड दिस टॉपिक? प्लीज आंसर मी इन द लाइव चैट. थोड़ा अलग है, दैट इज ओके अतुल, नॉट अ प्रॉब्लम. प्लीज राइट दिस मॉडल आंसर डाउन, कंपेयर एंड ट्राई टू अलाइन इट विद द मॉडल आंसर एज फार एज पॉसिबल. ओके, और भी तो बच्चे चैट में बात करो मुझसे बेटा, कैसे हैं, ठीक है क्या सब? आर वी गुड? मोस्टली मैचेस, ओके गुड. ओके चिल्ड्रन, दैट इज द टॉपिक ऑफ कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स. सम मोर कॉम्प्रिहेंशन हैव बीन गिवन टू यू फॉर प्रैक्टिस. आई विल प्रोवाइड सोल्यूशंस फॉर द सेम इन अ कपल ऑफ डेज. तो यूज दीज कपल ऑफ डेज टू सॉल्व दोज कॉम्प्रिहेंशन एंड एनहेंस योर कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स. आर वी गुड? विल यू डू दैट? विल यू डू दैट फॉर मी? ठीक है क्या? ओके, दैट्स इट फॉर टूडे देन, नथिंग एल्स. So that was our lesson on comprehension skills. We are done with comprehension skills. We have some more grammar topics to go through together. We shall do that in our next class. Ideally, I wanted to engage a class today from 2 to 4 and finish off idioms, subject verb agreement and question tag. But unfortunately, I couldn't finish making the notes for the same. So I'll make the notes and I will share it with you on our WhatsApp group today. And tomorrow, 11 to 1, we will discuss these topics. I will try and finish some part of the theory chapters as well, so that we can try and have a session tomorrow, 2 to 4 as well, in which we will do a theory topic together. Okay, so tomorrow we will have class 11 to 1 and 2 to 4. ठीक है ना? पर आज के लिए इतना ही. This was my first Zoom to YouTube class and I was a little overwhelmed also. But I hope it went well. Let me know how it went in the comment section. If you liked my class, please like the lecture in, you know, on YouTube. And all of your friends who are pursuing the CS course, please share my lecture with them so that even they can benefit from it. Okay? Thank you guys. Thank you so much for being such a wonderful class. Bye.